In this session, we will see how to declare a variable with the help of any kind of data type, and plus we will calculate the size of data type. We will see how to find out the range of each and every data type. So let's get started. How to calculate the size of a variable. So let's get started. First of all, data types comes into two categories. First is called as the primitive and second is called as the non-primitive. Under primitive, all this comes byte, short, int, long, float, double, boolean, character. Okay, तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि इन सभी का मीनिंग क्या है. What is the meaning of all these statement? देखो, int, integer, float, double, and integer, float, double, they are short, long, they all comes in the numeric type. They all comes in numeric type, where double and float stores the decimal value. Float, comma, double are storing what? They are storing decimal values. Okay. Character stores the alphabet from A to Z, or capital A to capital Z. Then boolean stores either true or false. So these are the kind of primitive data type. Integer, character, short, long, these all are the primitive data type. Int, short, long, ये जो होते हैं ये numbers store करेंगे. Float and double will store number only, but they will store decimal number. Character can store the alphabets from A to Z, and boolean is going to store only single value, which is true and false. Now let's have a look on the size of these data type. Dekho, byte ka jo size hota hai wo hota hai 1 byte, size of short is 2 byte, size of int is 4 byte, size of long is 8 byte, size of float is 4 byte, double ka size hota hai 8 byte, बुलियन का साइज होता है 1 bit, और कैरेक्टर का साइज होता है 2 byte. अब अगर टेकन सब अब देखते हैं कि हाउ टू डिक्लेयर अ कैरेक्टर. नाउ लेट्स हैव अ लुक ऑन हाउ एक्चुअली वी डिक्लेयर अ कैरेक्टर. कैरेक्टर को डिक्लेयर करने के लिए यू हैव टू राइट डेटा टाइप एंड गिव द नेम ऑफ वेरिएबल. Give the name of variable. Done. अब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मुझे एक वेरिएबल बनाना है, उस वेरिएबल का नाम है a, तो मैं उसके आगे डिफाइन करूंगी कि वो जो वेरिएबल है वो किस टाइप का है, एंड देन वी आर डन. ओके, तो दिस इज हाउ वी हैव क्रिएटेड द वेरिएबल. एक वेरिएबल है a जो कि इंटीजर टाइप का है. डेटा टाइप यही होता है, डेटा टाइप ये बताता है कि आपका वेरिएबल जो है वो किस टाइप का है, उसमें किस टाइप का डेटा जो है वो होल्ड कर रहा है. अगर मैं a इज इक्वल्स टू 5 लिखती हूँ तो इसका मतलब ये हुआ ये जो a है इसमें 5 है, और क्योंकि ये जो 5 है ये इंटीजर टाइप का है, दैट्स व्हाई आई एम राइटिंग हियर int बिफोर a. टेक एन एग्जांपल, इफ दिस a इज गोइंग टू स्टोर the decimal value, so then I will write here what? I will write here float, because float can store only decimal value. If this a is storing any kind of true or false value, so yahan par I will write what? I will write here boolean, because boolean can store the either true or either false. Now the question is, agar suppose I am writing here int a is equals to 15, तो मुझे ये पता करना है कि int a जो एक ब्लॉक है, दिस a इज वॉट इट यू कैन से इट इज एन एड इट इज अ ब्लॉक इट इज अ ब्लॉक ओके, और ये जो ब्लॉक है इसमें एक वेरिएबल है, उस वेरिएबल का नाम क्या है? द वेरिएबल नेम इज 15. ये और ये जो ब्लॉक है, the name of this block is what? A. This is my A block. Okay. अब इस A का size क्या है? Now calculating the size of A. तो देखो बहुत easy है. किसी भी variable का size calculate करना is very easy. First of all check which data type you have used. Int A I have used, no? A किस type का था? Integer type का.
तो ये जो है ये इंट है, और इंट का साइज क्या होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल सी व्हाट इज द साइज ऑफ इंट। इंट का साइज क्या है, क्या है हम देखते हैं, चेक करते हैं। द साइज ऑफ इंट हियर इज 4 बाइट। साइज ऑफ इंट इज 4 बाइट। सो हियर आई एम राइटिंग व्हाट, 4 बाइट। ओके, अब साइज ऑफ इंट इज 4 बाइट, तो अब हम देखते हैं कि नाउ व्हाट इज द साइज ऑफ बाइट। सो स्टूडेंट्स, 1 बाइट इज इक्वल्स टू 8 बिट। ओके, 1 बाइट इज इक्वल्स टू 8 बिट। तो अगर मुझे इस इंटीजर का जो साइज है मुझे बिट्स में लिखना होगा, तो आई व्हाट विल आई राइट, 4 मल्टीप्लाइड बाय 1 बाइट। नो, वी कैन ऑल्सो राइट इट लाइक 1 बाइट। 4, ये जो है दिस 4 बाइट विच आई एम राइटिंग हियर, दिस 4 बाइट कैन ऑल्सो बी रिटन एज लाइक 1 4 into 1 बाइट। एंड वट इज द वैल्यू ऑफ 1 बाइट? इट इज 8 बिट। यस, दैट मीन्स 4 मल्टीप्लाइड बाय 8 इज इक्वल्स टू 32 बिट्स। वी ऑल नो दैट 1 बाइट इज इक्वल्स टू 8 बिट्स। सो दैट्स हाउ वी कैलकुलेटेड द साइज ऑफ int। दैट मीन्स क्योंकि इंटीजर का जो साइज होता है वो 4 बाइट होता है, इसीलिए हम उसको 32 बिट्स भी लिख सकते हैं। नाउ कमिंग ऑन टू द रेंजेस, मतलब इसमें कितने नंबर्स हम स्टोर कर सकते हैं, हाउ मैनी नंबर्स कैन वी स्टोर इन int। ओके, हाउ मैनी नंबर्स कैन वी स्टोर इन द वेरिएबल टाइप ऑफ int? तो देखो यहाँ पर ना रेंज गिवन है टेबल में। दिस रेंज ऑफ इंटीजर स्टोर्स फ्रॉम 2147483648। ओ माई गॉड, दिस इज द रेंज फॉर द इंटीजर। दैट मीन दीज ऑल द नंबर्स, दीज मैनी नंबर्स यू कैन स्टोर इन इंटीजर। अब देखो ये क्या लिखा है कि ये जितना बड़ा रेंज जो है यू कैन स्टोर इन द ओनली सिंगल वेरिएबल ओनली, दैट मीन्स दिस नंबर ऑफ बिट्स यू कैन स्टोर। देखो मैंने ना यहाँ पर एक डायग्राम बनाया हुआ है इस टेबल में। यहाँ पर ये डेटा टाइप का ये एलोकेशन बता रहा है कि देखो फर्स्ट, आप हम सब जानते हैं कि एवरी नंबर इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ बाइनरी। यस, और ये फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में एक नंबर है, उसका मैंने बाइनरी कन्वर्जन यहाँ पर किया है। तो जब भी आप किसी भी नंबर को स्टोर करते हो तो सबसे पहले ब्लॉक में ये लिखा होता है कि वो नंबर साइंड है क्या, मतलब वो किस टाइप का है, वो या तो वो पॉजिटिव होगा या तो वो नेगेटिव होगा। अगर फॉर एग्जाम्पल आई एम राइटिंग ईयर 5, तो 5 इज वॉट, नेगेटिव नंबर। और इफ सपोज आई एम राइटिंग ईयर 5 ओनली, तो ये क्या होगा, पॉजिटिव। इसलिए पहला जो ब्लॉक होता है वो साइन के लिए साइन होता है, और उसके बाद जो ब्लॉक्स होते हैं वहां पे उस नंबर का बाइनरी नंबर बन जाता है, स्टोर होता है। ओके, सो दिस इज द रेंज, दैट मीन दिस मच ऑफ बाइनरी बिट्स यू कैन स्टोर इन द इंटीजर। नाउ लेट्स कैलकुलेट द रेंज। रेंज कैलकुलेट करने का तरीका ये होता है कि आपका यहाँ पे इंट का साइज क्या है, व्हाट इज द साइज ऑफ योर इंट। इंट का साइज कितना है यहाँ पर, 4 बाइट। यस, 4 बाइट, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, 32 बिट। वी कैन राइट इट लाइक दी 32 बिट ऑल्सो। और क्योंकि पहला जो बिट है, क्योंकि पहला जो बिट है वो हमने किसके लिए असाइन कर दिया है, वो हमने साइन के लिए असाइन कर दिया। जो फर्स्ट बिट जो है वो हमने किसके लिए असाइन कर दिया है, साइन के लिए। तो अब इसलिए मेरा जो रेंज हो, जो मेरा साइज अब इसका होगा फाइनल, वो कितना होगा, 31। That means we can the range to calculate the integer size, that will be what, 2 to the power 31. Now let's check it, let's have a look. I have opened the calculator here. अब यहाँ पे यू कैन सी 2 to the power 31 is coming by 2147483648. That's what is written here also. See, 2147483648. ओके, तो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट द रेंज ऑफ एनी काइंड ऑफ डेटा टाइप। नाउ लेट्स कैलकुलेट द रेंज ऑफ शॉर्ट। अब शॉर्ट का जो साइज है, द साइज ऑफ शॉर्ट इज व्हाट, शॉर्ट का जो साइज है वो कितना है, 2 बाइट। इट इज व्हाट, 2 बाइट। ओके, अब 2 बाइट मतलब क्या हो जाएगा, 2 मल्टीप्लाइड बाय बाइट। दैट मीन्स वट इज 1 बाइट, दैट मीन्स
मल्टीप्लाइड बाय 8, यस इज इक्वल्स टू 16, है ना। 2 बाइट मतलब 1 बाइट इज इक्वल्स टू व्हाट, 8 बिट, वी आर कन्वर्टिंग द साइज ऑफ बाइट टू बिट, नो दैट मींस 2 बाइट इज इक्वल्स टू व्हाट, 16 बिट्स, नो 16 बिट्स। एंड एज आई टोल्ड यू बिफोर ओनली कि पहला जो ब्लॉक होगा वो किसके लिए असाइंड होगा, साइन के लिए। तो पहला ब्लॉक हमने जब छोड़ा तो वी आर नाउ गोइंग टू सब्ट्रैक्ट दिस 1 ब्लॉक फ्रॉम द 16 बिट, तो सब्ट्रैक्टिंग 1 फ्रॉम 16 यू विल गेट व्हाट, 15। नाउ वेरी वेरी इजी, नाउ वी विल कैलकुलेट द रेंज ऑफ शॉर्ट, दैट मीन्स 2 to the power 15, ये उसकी रेंज निकली है। तो नाउ सी आपका आउटपुट क्या आता है, अगर यहाँ पे आई एम राइटिंग हियर, आई एम कैलकुलेटिंग 2 to the power 15 इज इक्वल्स टू व्हाट, माई रेंज इज कमिंग 2, 3, 2, 7, 6, 8। नाउ सी दिस इज द रेंज, दैट मीन दिस मच नंबर्स ऑफ बिट्स यू कैन स्टोर इन द शॉर्ट काइंड ऑफ डेटा बाइट। ओके, दिस इज हाउ you can calculate the size and the range for each and every data type. Okay, I hope this session was helpful to you.